सो गाइस ड्यूक 250 परचेज करने के बाद काफ़ी सारे भाई लोगों का मुझे कमेंट आ रहा था पर्सनली कि भाई ये बाइक तूने कैसे खरीद ली, कौन सी जगह तूने डकैती डाली है। भाई मैंने कोई डकैती वगैती नहीं डाली, बस ये है कि बड़े हो गए हैं तो कमाने लगे। तो भाई सारे लोग जो भी हैं कि जॉब करो, कमाओ पैसा, गाड़ी भी आ जाएगी और गाड़ी के पीछे बैठने वाली भी आ जाएगी, तो मेहनत करो बस। गाइस बाइक का कलर देख लो, ब्लैक कलर में है, बहुत ही शानदार लगती है, शाइन ब्लैक है कलर। भाई साहब बड़ा मजा आता है, बहुत ही अच्छी रोड प्रेजेंस है। तो खूब पैसा कमाओ, गाड़ियाँ खरीदो, घूमो, भयंकर गेड़ियाँ मारो और जिंदगी में कुछ नहीं है।